Hi guys, I hope I am visible and audible to everybody here. Good afternoon to all of you. Please confirm I am visible and audible so that we can quickly start with this session. Okay. Very good afternoon to all of you guys. Happy to see you again. I hope I am visible and audible here. Okay. Thank you so much. Thank you so much, guys. Hello, very good to see you all here. So, we will discuss a very pertinent, a very important, and I would say bahut zyada news mein hai saal ki starting mein this particular controversy called the Bully by App controversy. Ki kya app hai, what does it say, what kind of provisions in law it prohibits, is par international kya laws hain, India ne kya actions liye hain. All these things we are going to discuss in detail in this particular session. So please make sure you guys are ready with your notebooks and you guys are ready to take notes as well. Okay. This topic of special mein nahi hoga. Nahi, baar baar nahi hoga. Okay, we will complete it only once. Bully by app controversy is very important for all of you. So let everybody join, ठीक है, let everybody quickly join, I'll start this session another minute, एक मिनट में मैं start कर दूंगा इसको, सब लोग join करेंगे उसके बाद. Good afternoon guys, good afternoon, very good to see you all here, very happy to see you all. So I hope your preparation is a little on track now, you guys are doing well preparing on a daily basis, that's very important. Alright. Good afternoon guys, very good afternoon to all of you, very happy to see you all here. So first of all, let me tell you, we are going to be starting a new batch for CLAT 22 aspirants. It's called Rank Booster for CLAT 22. Okay, Keshav Live is my code, you can use my code and get 10% off on this batch. इस बैच में आपको 10% ऑफ मिल जाएगा. जनवरी 14 से ये बैच शुरू होगा, ठीक है. तो टुडे जनवरी 11, जनवरी 14 से ये बैच शुरू होगा एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. और 22 डेज चैलेंज इज हेल्पिंग, चलो दैट्स वेरी गुड, दैट्स गुड टू हियर, ठीक है. आई होप इट्स हेल्पिंग अदर्स एज वेल. तो जनवरी 14 से ही शुरू होगा. अगर इस बैच को आपको ज्वाइन करना है, यू कैन फाइंड इट्स लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. आप डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक ढूंढ सकते हो एंड यू कैन यू नो स्टार्ट द प्रिपरेशन फॉर क्लैट 22 विदाउट एनी फर्दर डिले. So we have roughly 4 months left for your exam और उसमें आपको preparation करने का अच्छा खासा chance है because that is enough time to prepare. अगर आप अभी preparation करना चाहते हो, it's not late, it's very important कि आप लोगों को preparation करना start कर दो. उसके अलावा we have launched this new iconic in CLAT category as well, ठीक है. CLAT students को भी अब iconic का advantage मिलेगा where you will be given live doubt solving one-on-one mentorship as well, because I think for a lot of students it's important कि वो कई बार क्लास में अगर कोई क्वेश्चन आंसर नहीं हो पाया या फिर किसी वजह से यू नो दे हैव सम पर्सनल डाउट्स, दे कैन आस्क फॉर लाइव मेंटरशिप सेशन. तो आपको काफी सारे लाइव मेंटरशिप सेशन मिलते हैं. उसके अलावा यू गेट स्टडी मटेरियल्स एज वेल, ठीक है. इसमें स्टडी मटेरियल्स मिलेंगे आपको, स्टडी मटेरियल विल इंक्लूड ऑब्वियसली अलग अलग सोर्सेज का प्रैक्टिस मटेरियल एज वेल एज कोर्स मटेरियल एंड यू विल ऑल्सो गेट सम मॉक टेस्ट ऑल्सो, ठीक है. आपको काफी सारे मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, तो ऑनलाइन के साथ साथ आपको ऑफलाइन मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे विच विल हेल्प यू अलॉट, राइट. तो अगर आपको आइकॉनिक के लिए भी लेना है तो आप डिस्क्रिप्शन में ही लिंक मिलेगा आपको और आपको 10% ऑफ मिल जाएगा. दोज हु आर ऑलरेडी प्लस मेंबर्स, जो आप पहले से प्लस मेंबर्स हैं, लॉट ऑफ यू आर आस्किंग कि आपको अपग्रेड कैसे करना है. तो अपग्रेड करने के लिए बहुत सिंपल स्टेप्स है. पहले आपको अपनी ऐप में जाना है, जस्ट गो टू योर मतलब ऐप जो आपका है लर्नर्स ऐप, उसके बाद में वहां पर एक ऑप्शन आता है मैनेज, ठीक है. मैनेज वाले ऑप्शन में जाओ, मैनेज वाले जब ऑप्शन में जाओगे तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है. और थर्ड वाला पॉइंट ये मैनेज के बाद में वहां पर आएगा अपग्रेड टू आइकॉनिक, ये ऑप्शन आएगा. जो जो पहले से प्लस के मेंबर्स हैं उनका ऑप्शन आएगा अपग्रेड टू आइकॉनिक, सो दे कैन अपग्रेड टू आइकॉनिक यूजिंग दैट ऑप्शन, ठीक है. ऐप में जाओ, मैनेज एक ऑप्शन आएगा आपके पास, उसमें जा सकते हो एंड देन यू कैन अपग्रेड टू आइकॉनिक. सो दैट विल बी इंपॉर्टेंट, आप प्लस में इस तरह से अपग्रेड कर सकते हो. इफ यू लुकिंग टू टेक एडवांटेज ऑफ द आइकॉनिक फीचर्स तो आप डेफिनेटली ये भी कर सकते हो. Those who are new students, those who have not taken a subscription, of straight away iconic subscription ले सकते हो, because this adds a lot of I would say offerings to you as an aspirant and it will help you quite a lot in your preparation ahead.
तो ये जो मैं लाइव मेंटरशिप की बात कर रहा था, दीज आर द नंबर ऑफ सेशंस दैट यू गेट। तो अगर आप 3 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हो, यू गेट 18 सेशंस ऑफ 10 मिनट्स ईच, 36 सेशंस आपको मिलेंगे ऑफ 6 मिनट्स ईच इफ यू आर टेकिंग अ 6 मंथ सब्सक्रिप्शन, एंड इट इंक्रीजेस लाइक दैट विद दिस आई मीन द ड्यूरेशन ऑफ सब्सक्रिप्शन के साथ में वो इस तरह से बढ़ता रहता है, ठीक है, दिस नॉट इंक्रीज। तो आप इसका डेफिनेटली एडवांटेज ले सकते हो, इट इज गोइंग टू बी वेरी बेनिफिशियल फॉर ऑल ऑफ यू, सो प्लीज कंसिडर टेकिंग दिस। प्लीज यूज माई कोड केशव लाइव, मेरा कोड यूज करके आप 10% ऑफ ले सकते हो इस पर। नाउ कमिंग टू अ टॉपिक, बुली बाई ऐप। तो बुली बाई ऐप अभी रिसेंटली क्यों कॉन्ट्रोवर्सी में आया, इट इज वन ऑफ दी एप्स, लाइक इतने सारे एप्स हम यूज करते हैं, राइट, इट इज जस्ट लाइक दैम वन ऑफ दी एप्स। सो इट इज बीन डेवलप्ड बाय अ ग्रुप ऑफ इंडियंस, ठीक है, काफी सारा बड़ा ग्रुप था, उसमें से कुछ लोग तो अरेस्ट हुए बट अभी तक बहुत सारे आर स्टिल ऑन दी रन, ठीक है, बहुत सारे अभी तक मिल नहीं पाए हैं इसमें से। सो इट इज एंड सी ए में अगर रूल्स ही फॉर्म नहीं है तो गवर्नमेंट एक्सटेंशन मांगे, नहीं सी ए एक्ट पास हो गया, उसके रूल्स अभी क्लियर नहीं है, एक्ट तो पास हो गया, ठीक है, एक्ट इज ऑलरेडी बीन पास। सो बुली बाई ऐप इज डेवलप्ड बाई अ ग्रुप ऑफ इंडियंस, मोस्ट ऑफ देम येट टू बी आइडेंटिफाइड, ठीक है, अभी कुछ लोग आइडेंटिफाई करने बाकी हैं, कुछ लोगों को पकड़ लिया गया है, फ्रॉम अक्रॉस द कंट्री टू ट्रिक पीपल एंड मेक फाइनेंशियल गेन्स। तो ये लोग क्या करते हैं इस पर, इस ऐप को इतना ज्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल क्यों हुआ है, इस ऐप पर जैसे आपने देखा होगा जनरली कुछ इस टाइप की एप्स है जहां पर सामान मिलता है, लाइक फॉर एग्जाम्पल फ्लिपकार्ट अमेजोन तो बहुत ही फेमस है, अदर देन यू कैन सी OLX जहां पर आपको सेकंड हैंड सामान मिलता है, एंड OLX को एक्सपैंड करके काफी और बड़ा कर दिया है। आपका कोड आइकॉनिक पे अप्लाई नहीं होता, नहीं होता है बिल्कुल, आइकॉनिक पे भी अप्लाई होता है, ठीक है, और माय कोड इज एप्लीकेबल ऑन आइकॉनिक एज वेल एज एनी ऑफ इट, ठीक है, तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो अभी आइडेंटिफाई करना बाकी है, फ्रॉम अक्रॉस द कंट्री टू ट्रिक पीपल एंड मेक फाइनेंशियल गेन्स। अब यहां पर क्या होता है, ठीक है, अब यहां पर क्या होता है यार, बाकी अगर इस टॉपिक से अलावा किसी को कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज इसके एंड में पूछो सेशन के, है ना, अभी बीच में पूछ के देयर इज नो पॉइंट, आप खुद भी कंफ्यूज होगे और यू विल कंफ्यूज मी एज वेल एज द अदर एस्पिरेंट, सो प्लीज प्लीज आस्क योर अदर क्वेश्चंस एट द एंड, आई विल गिव यू टाइम, डोंट वरी, हमारे पास इनफ टाइम है, ठीक है, आई एम नॉट रनिंग एनीवेयर, तो मैं आपसे डेफिनेटली आपके डाउट्स क्लियर किए बिना नहीं जाऊंगा यहां से, ओके। तो अब इस ऐप में क्या होता है, यहां पर बेसिकली व्हाट हैपेंस इन दिस पर्टिकुलर थिंग इज, जैसे जनरली आप देखते हो कि कुछ कुछ चीजें बेचने के लिए ऐप्स होती है, यहां पर दे सेल इंडियन वुमेन, मतलब एटलीस्ट वो इंडियन वुमेन को ऑक्शन पे रखते हैं, मोस्टली मुस्लिम वुमेन, ठीक है, तो आइडिया बिहाइंड दिस ऐप इज टू पुट इंडियन वुमेन मोस्टली मुस्लिम्स अप फॉर ऑक्शन और मनी इन रिटर्न, ठीक है, तो बहुत ही अजीब बात है और बहुत ही कह सकते हैं कि सैड अनफॉर्चुनेट बात है हमारी कंट्री के लिए कि पीपल आर थिंकिंग इन दिस वे एज वेल, ठीक है, इंडियन वुमेन आर बीइंग सोल्ड ऑन दिस पर्टिकुलर ऐप, ठीक है, उसको ऑक्शन उनका किया जाता है और उसके अर्न उनका मतलब उससे पैसा कमाया जाता है। ऑल्दो ऐसा कोई इंसिडेंट इंडिया में आया नहीं है कि इस ऐप को यूज करके किसी वुमेन को बेचा हो, ऐसा कभी हुआ नहीं है, बट कई बार क्या होता है इन लाइक ऐसे इंप्रेशन क्रिएट करते हैं कि वी आर गोइंग टू सेल दिस पर्टिकुलर वुमेन, ठीक है, हम ऐसे बेचने वाले हैं और लोगों को ट्रिक करके उनसे पैसे ले लेते हैं सिर्फ, ठीक है, तो बहुत सारे लोगों को कुछ कुछ नहीं देते वो लोग वापस, दे जस्ट टेक मनी फ्रॉम देम एंड जस्ट रन अवे, ठीक है, ये कर लोगों को बेवकूफ बनाने का तरीका है इन द एंड, ओके। सो इफ यू आर वंडरिंग, दीज आर फेक ऑक्शंस क्रिएटेड बाय साइबर क्रिमिनल्स टू ट्रिक यूजर्स इनटू थिंकिंग दैट दे हैव गॉट द वुमेन इन एक्सचेंज फॉर मनी, तो वो लोगों को ट्रिक करने के लिए है कि मनी के बदले वी विल सेल यू वुमेन एंड यू कैन यूज दिस वुमेन फॉर यू नो वॉट एवर पर्पसेज जो आपको आगे, मतलब ह्यूमन ट्रैफिकिंग है एक तरह से, ठीक है, तो इस तरह से लोगों को ल्योर करते हैं, वो लोगों को अपनी तरफ ल्योर करते हैं कि आप इन वुमेन को हमारे पोर्टल से हमारे प्लेटफॉर्म से खरीद सकते हैं एंड देन दिस कैन गो अहेड। तो इंडिया हैज बीन फॉर्चुनेट सो फार दैट देयर इज नो रियल ऑक्शन इंसिडेंट दैट हैज बीन रिपोर्टेड सो फार, ठीक है, ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ नहीं है अभी तक, विच इज अ गुड साइन फॉर अस। तो इंसिडेंट्स लाइक बुली बाई साइबर क्रिमिनल्स पिक फोटोज ऑफ पॉपुलर वुमेन सेलेब्स इन्फ्लुएंसर्स जर्नलिस्ट्स एंड सो ऑन फ्रॉम द इंटरनेट एंड यूज देम फॉर देयर फाइनेंशियल गेन्स। तो वो क्या करते हैं, ऐसी वुमेन को उठाते हैं जो आप मान लो कहीं पर एक तरह से किसी आजकल इंस्टाग्राम पर इतने सारे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं और भी बहुत सारी एप्लीकेशन है जहां पर इतने सारे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, तो उन इन्फ्लुएंसर्स की फोटो जनरली उठाते हैं, विच आर पर्टिकुलरली वुमेन, एंड दे ट्राई टू सेल देम फॉर देयर फाइनेंशियल गेन्स एंड दे डोंट इवन सेल देम, ऑब्वियसली दे कांट सेल एनीबडी ना, वो कैसे किसी को ऐसे बेच सकते हैं, बट देर आर पीपल जो उनके झांसे में आ जाते हैं एंड दे पे मनी टू दीज पीपल और वो पैसा लेकर भाग जाते हैं फिर, ठीक है। Are those women aware that they are being auctioned there? No, obviously they are not aware.
वो अगर अवेयर होंगी तो वो मना करेंगी ना, दे विल फाइल अ पुलिस कंप्लेंट, दे आर नॉट अवेयर कि ऐसा कुछ हो रहा है, दैट इज द एंटायर पॉइंट। ठीक है, हाँ, तो उसमें मलाला वगैरह को भी करा हुआ था, मलाला यूसुफ जई को भी करा हुआ था। ओके, सो द ऑनलाइन स्कैमर स्टील फोटो ऑफ दीज वुमेन फ्रॉम देयर सोशल मीडिया अकाउंट एंड लिस्ट देम ऑन द प्लेटफॉर्म, सो इट मेक्स इट मैंडेटरी फॉर वुमेन अनफॉर्चुनेटली टू ऑलवेज लॉक देयर प्रोफाइल एंड टू मेक देयर प्रोफाइल प्राइवेट। तो अभी हम देखते हैं ना, बहुत लोगों की इंस्टाग्राम पर प्रोफाइल आर प्राइवेट, इवन ऑन फेसबुक वी हैव दिस ऑप्शन वेयर वी कैन लॉक आवर प्रोफाइल नाउ। तो ये सब चीजें ऐसी हरकतों की वजह से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है टू यू नो नॉट रिवील योर आइडेंटिटी, बिकॉज जनरली अगर आप इन्फ्लुएंसर होते हो तो आप प्राइवेट नहीं रखते हो, है ना, यू आर इन्फ्लुएंसर तो आप प्राइवेट नहीं रखते हो, बट स्टिल अगर इस तरीके की चीजें होंगी तो वेमेन विल हैव नो ऑप्शन बट टू कीप देयर प्रोफाइल्स प्राइवेट, है ना, ताकि सब लोग उनकी फोटोज ना देख पाए, सब लोग उन फोटोज को कॉपी ना कर पाए कहीं पर, और वो सब चीजें बंद करने के लिए, वो चीजें खत्म करने के लिए इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल कह सकते हो कि अपनी प्रोफाइल को थोड़ा प्राइवेट रखा जाए एज लॉन्ग एज यू आर नॉट एन इन्फ्लुएंसर, बट लोग करते हैं कई बार, ठीक है, लोग स्टिल मतलब, एंड इट इज नॉट रॉन्ग ऑल्सो, इन्फ्लुएंसर्स ऑब्वियसली वॉन्ट टू गेन मोर एंड मोर फॉलोअर्स, सो दे ट्राई टू यू नो क्रिएट अ प्रोफाइल विच इज पब्लिक, जो जनरली लोगों के पास अवेलेबल होती है। सो द एक्शन वॉज टेकन फॉलोइंग मल्टीपल कंप्लेंट्स फ्रॉम प्रोमिनेंट वुमेन हु क्लेम्ड दैट देयर मोड फोटोज, मोड फोटोज का मतलब होता है कि उनकी फोटोज को चेंज करके, उनकी फोटो को चेंज करके, जैसे मान लो कि किसी लेडी की फोटो है तो उसको बुरखा पहना दिया, है ना, ये कर दिया वो कर दिया। तो एक ओपन सोर्स ऐप है जो कहते हैं GitHub प्लेटफॉर्म, ठीक है, GitHub प्लेटफॉर्म है, तो ये 2008 में आया था ये पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म, एंड इट्स बीन यूज्ड बाय अ लॉट ऑफ कोडर्स, जो अपनी ऐप वगैरह बनाते हैं वो अपने यहाँ पर कोड्स वगैरह सेव कर सकते हैं, ठीक है, तो ये काफी ज्यादा प्लेटफॉर्म को यूज किया जाता है इन ऑर्डर टू क्रिएट एप्लीकेशन लाइक दिस, ओपन सोर्स एप्लीकेशन है ये। ओके, सो इन दिस पर्टिकुलर केस टू स्टूडेंट्स, वन फ्रॉम मुंबई एंड वन फ्रॉम बैंगलोर वर टेकन इनटू कस्टडी, उसके बाद एक उत्तराखंड से भी एक वुमेन को पकड़ा था, राइट, तो इवन सम वुमेन वर इन्वॉल्वड इन दिस, इवन सम वुमेन वर आल्सो इन्वॉल्वड इन दिस पर्टिकुलर थिंग। तो ऐसे ना इंडिया में आजकल बहुत सारे स्कैम चल रहे हैं। अभी देयर इज दिस 22 ईयर ओल्ड गर्ल फ्रॉम नोएडा, शी इज ऑल्सो बीन फ्रॉम गुड़गांव, शी इज ऑल्सो बीन कॉट, हर नेम इज आयुषी भाटिया, ठीक है, आयुषी भाटिया करके एक लड़की है। तो वॉट शी यूज टू डू इज शी यूज टू काइंड ऑफ क्रिएट हर प्रोफाइल ऑन यू नो यू कुड से सर्टेन वेबसाइट्स लाइक टिंडर और बम्बल, और जो मतलब आजकल सोशल मीडिया में डेटिंग वेबसाइट्स होती है ना, उन पर वो करती थी, एंड देन शी यूज टू फाइंड मैचेस, वो मैचेस फाइंड करने के बाद शी यूज टू हैव कंसेंशुअल सेक्शुअल इंटरकोर्स विद दीज पीपल, ठीक है, शी यूज टू हैव कंसेंशुअल सेक्शुअल इंटरकोर्स, वो करने के बाद वो उन लोगों को ब्लैकमेल करती थी कि आई विल गो टू द पुलिस और मैं आप पे हैरेसमेंट के चार्जेस लगाऊंगी, सो शी यूज टू अर्न अ लॉट ऑफ मनी लाइक दैट। अभी रिसेंटली पुलिस को किसी ने बताया, किसी जर्नलिस्ट ने जाके, एंड देन पुलिस ट्रैक्ड हर एंड गॉट टू नो कि उन्होंने ऐसा किया है, तो पुलिस ने उनको पकड़ा है। सो दिस इज हाउ यू नो केयरफुल वी नीड टू बी व्हेन वी आर ऑन दीज एप्लीकेशंस, और यू कुड से वी नीड टू बी रियली विजिलेंट एंड बी श्योर अबाउट दीज काइंड ऑफ थिंग्स दैट माइट हैपन टू एनीबडी इन दिस कंट्री, यू नेवर नो, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। तो इस टाइप की चीजें होती रहती है इंडिया में, वी हैव टू बी वेरी केयरफुल, एंड बुली बाई ऐप कह सकते हो कि इंडिया में ना एक सली करके ऐप आया था, सली सुली जो भी बोलते हैं उसको, वो लास्ट ईयर आया था, तो वैसे वो भी मतलब कह सकते हो कि काफी सैड था, उसके बाद में ये सेकंड इशू है इंडिया में इन जस्ट 2 ईयर्स, सेकंड इस टाइप का इशू है जो इंडिया में हुआ है, राइट। तो अनफॉर्चुनेटली दिस इजंट द फर्स्ट टाइम एन इंसिडेंट लाइक दिस हैज टेकन प्लेस, अ सिमिलर इंसिडेंट इन 2021 कॉल्ड सली डील्स वाज आल्सो स्टर्ड द इंटरनेट। तो 2021 में एक सली डील्स करके भी एक इंसिडेंट आया था, ओके, सो इन सली डील्स कंट्रोवर्सी टू, फोटोज ऑफ इंडियन मुस्लिम वुमेन वर पुट अप फॉर ऑक्शन, ऑक्शन पर लगा दिया था उनको, तो जैसे कि मतलब जैसे कोई भेड़ बकरी हो या फिर कोई बेचने के लिए कुछ सामान हो, इस तरह से लगा दिया जाता है, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट, है ना, दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट इन आर कंट्री। सो दीज पीपल हु हैव बीन कॉट, आई थिंक दे आर ऑब्वियसली गोइंग टू बी गिवन a very harsh punishment so that incidents like this do not happen in future, but it is very very sad, I would say, theek hai, muslim hi kyun, kyun to matlab there is no answer ki aisa kyun hai, but I don't think there is any answer to it, maybe the kind of extremism that some people want to spread in this country, wahi reason hota hai, aur to koi particular reason nahi hai for choosing a particular religion for that, but ऐसा आइडेंटिफाई किया गया इन बोथ दीज केसेस, इन सली डील्स एज वेल एंड इन द बुली बाय ऐप आल्सो,
मोस्ट ऑफ दी वुमेन हु वर ऑन ऑक्शन वर मुस्लिम्स, ऐसा देखा गया है। सो वाइल द बुलीबाई ऐप कॉन्ट्रोवर्सी हैज टेकन अ पॉलिटिकल ट्विस्ट, देर इज मच मोर टू इट। सच इंसिडेंट इम्प्लाय हाउ अनसेफ वुमेन आर रिगार्डलेस ऑफ देयर रिलीजन और इंटरनेट दीज डेज, राइट? तो मतलब ऐसा कितना अजीब बात है कि एनीबडी कैन इन्फ्रिंज योर प्राइवेसी ऑन इंटरनेट, राइट? तो आई थिंक इट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस फॉर ऑल ऑफ अस लाइक टू एटलीस्ट अंडरस्टैंड बींग अ मैन और अ वुमन। मतलब जनरल एडवाइस आई कैन गिव यू कि व्हेन वी ऐड पीपल इन आवर सोशल मीडिया इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सी कि मतलब डू वी नो देम और नॉट, बिकॉज देर आर सर्टेन अकाउंट्स दैट माइट क्रिएट इश्यूज फॉर अस, अगर आपको एकदम ही कोई नहीं पता कौन है। बट आई थिंक दैट इज नॉट एप्लीकेबल इन केस ऑफ एन इन्फ्लुएंसर। अगर कोई इन्फ्लुएंसर है तो अ लॉट ऑफ पीपल, डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल आर गोइंग टू फॉलो हिम और हर, है ना? वो तो फॉलो करने वाले हैं, तो उस केस में काफी एक्सपोज हो जाते हैं हम। तो वी नीड सर्टन स्ट्रिंजेंट लॉज ऑन दिस, बहुत स्ट्रिंजेंट लॉज की जरूरत है हमें ऐसे मैटर्स पर। सली डी वाज आल्सो लाइक, हाँ इट वाज आल्सो सिमिलर, ठीक है, सिमिलर इंसिडेंट था वो भी। अब इंडिया में क्या क्या लॉज है वो समझ लेते हैं, व्हाट आर द लॉज इन इंडिया। सो सेक्शन 67A ऑफ द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000, इट सेज पनिशमेंट फॉर पब्लिशिंग और ट्रांसमिटिंग ऑफ मटीरियल कंटेनिंग सेक्सुअली एक्सप्लिसिट एक्ट इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म। तो 67A यहां पर एप्लीकेबल रहेगा, ठीक है, इन दिस पर्टिकुलर थिंग। सो पब्लिकेशन ऑफ मटीरियल दैट आर सेक्सुअली एक्सप्लिसिट एक्ट और कंडक्ट इज पनिशेबल अंडर दिस पर्टिकुलर सेक्शन। तो इस सेक्शन के अंदर अगर ऐसा कुछ भी आप करते हो तो आप पनिशेबल हो। अभी हमने रिसेंटली देखे भी थे ऐसे कुछ इंसिडेंट। तो फर्स्ट कन्विक्शन में द पेनल्टी इज अप टू 5 years इन प्रिजन एंड फाइन ऑफ अप टू 10 lakhs, ठीक है, 5 साल की पेनल्टी, मतलब 5 साल का इंप्रिजनमेंट और 10 लाख तक की वो, और वो बढ़ता जाता है अगर आप बार बार पकड़े जाओ। अभी बॉयज लॉकर रूम इंसिडेंट करके हमने सबने देखा होगा, वेयर मोर्ड इमेजेस ऑफ गर्ल्स वर सेंट की, मतलब इन न्यूड एंड सेमी न्यूड आई वुड से जो इमेजेस थी उनकी, उसको एक सोशल मीडिया ग्रुप था जिस पर शेयर हो रही थी वो बहुत ज्यादा। एंड द सैड पार्ट अबाउट दैट वॉज द पीपल हु वर डूइंग इट, द बॉयज हु वर डूइंग इट वर रियली यंग बॉयज, 16 to 18, 16 to 20 ईयर्स एज ग्रुप के बॉयज थे, एंड दे वर ट्राइंग टू डू ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स विच वॉज क्वाइट प्रॉब्लमैटिक। राजकुंद्रा में भी आया था, बिल्कुल, वो भी पॉर्नोग्राफी से रिलेटेड था ना, वो सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट था वो भी, इसलिए उसमें भी आया था। तो आई थिंक इस साल के लिए काफी सारे ऐसे इंसिडेंट्स हो गए, मतलब इस साल, मतलब 21-22 के बीच में जो इंसिडेंट्स हुए, वेयर दीज पर्टिकुलर सेक्शंस मे बी इंपॉर्टेंट फॉर यू, बिकॉज जैसे अभी किसी ने पॉइंट आउट किया कि राजकुंद्रा वाला केस भी था, है ना, ये बुलीबाई ऐप केस है, सली डील्स केस है, तो ये सब चीजें हमको पता होनी चाहिए। वी शुड नो द बेसिक लॉज दैट आर देयर इन इंडिया टू प्रिवेंट दीज थिंग्स। ओके, सुसाइड भी हुआ था, हाँ बिल्कुल, राइट, हाँ, बुलीबाई ऐप में लड़कियां भी इन्वॉल्व थी, तो यही तो सबसे सैड बात है यहाँ की। बुलीबाई ऐप जो है वहां पर कुछ लड़कियों को भी गिरफ्तार किया गया है, सम वुमेन हैव आल्सो बीन अरेस्टेड बिकॉज दे वर आल्सो अ पार्ट ऑफ दिस, विच इज इवन मोर सैड टू सी कि मतलब वहां पे एक तरफ हम कह रहे हैं कि दिस इज क्लियर पेट्रियार्की वेयर यू नो वुमेन आर बीइंग सोल्ड लाइक चैटल्स, बट आप ये भी देख रहे हैं कि देयर वर सर्टेन वुमेन आल्सो वर अ पार्ट ऑफ दिस, विच इज वेरी सैड। उसके बाद में हमारा एक सेक्शन है 354D स्टॉकिंग पर। स्टॉकिंग सबको पता है क्या होता है, हम तो नॉर्मली यूज करते हैं इस वर्ड को कि डोंट स्टॉक मी ऑन सोशल मीडिया, अपने दोस्तों को बोलते रहते हैं स्टॉप स्टॉकिंग मी, बट स्टॉकिंग अगर कोई आपकी जेन्युइनली आपके पीछे पड़ा है, वो आपके जानबूझकर मैसेजेस किए जा रहा है ना, काफी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है आपके लिए कोई इंसान, तो यू कैन यूज दिस पर्टिकुलर सेक्शन, इट इज पनिशेबल, ठीक है, इंडियन लॉ में पनिशेबल है, ठीक है। So the Criminal Law Amendment of 2013 introduced this section to the IPC after the notorious gang rape and murder of victim Nirbhaya case. This Amendment Act of 2013 was passed introducing several changes to the IPC, notably section 354D. So 354D mein kya hai? Monitoring a women's use on the internet, email or any kind of communication according to 354D. Theek hai? Koi bhi women ko usko internet par, email par or any kind of communication par zabardasti follow karna. ठीक है, कि वो क्या कर रही है, उनकी चीज का हिसाब रखना, पीछा करना, एग्जैक्टली करेक्ट, पीछा करना उनका इज स्टॉकिंग। तो अगर आप डिजिटली उनका पीछा कर रहे हो डिजिटल मीडियम पर, तो दैट क्रिएट्स प्रॉब्लम। ओके, फेक अकाउंट बना लेते हैं वो प्रॉब्लम होती है, तो ये सब इश्यूज रहते हैं सोशल मीडिया के, मतलब ऑब्वियसली बहुत कुछ फायदे हैं, बट ये सब चीजें इज द डार्क साइड ऑफ सोशल मीडिया दैट आई थिंक मोस्ट ऑफ अस आर एक्सपोज टू।
सो एज अ रिजल्ट गैदरिंग इमेजेस ऑफ लेडीज फ्रॉम सोशल मीडिया प्रोफाइल्स विल फॉल अंडर द कैटेगरी, ये भी इसकी कैटेगरी में आएगा, ठीक है, स्टॉकिंग की कैटेगरी में आएगा. कन्विक्शन अंडर दिस क्लॉज कैन रिजल्ट इन अ सेंटेंस अप टू 3 years इन प्रिजन एंड अ फाइन. तो 3 साल तक की सजा और फाइन लग सकता है इस पर्टिकुलर चीज पर, ठीक है. टेलीग्राम पे भी अपनी डीबी को प्राइवेट कर दे, मतलब आइडियली यस, बिकॉज टेलीग्राम पर तो और भी इजी है, टेलीग्राम को तो कोई ब्लॉक नहीं कर सकता ना, टेलीग्राम पर तो पीपल कैन जनरली मैसेज यू ऑल्सो. सो इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल कि जहां तक हो सके थोड़ा प्राइवेट रखना चाहिए खुद का अकाउंट, राइट. डिजिटल असॉल्ट ऑफेंस है, तो डिजिटल असॉल्ट एग्जैक्टली वर्ड नहीं है, ठीक है, देयर आर डिफरेंट वेज ऑफ सेइंग दिस, ठीक है, जैसे मतलब आप स्टॉकिंग बोल सकते हो या फिर आप हैरेसमेंट बोल सकते हो. सो दिस डिफरेंट वेज ऑफ सेइंग दिस. डिजिटल असॉल्ट कुछ पर्टिकुलर ऑफेंस नहीं है, बट ऑब्वियसली अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो यू कैन सू पीपल ऑन यू नो अंडर द आईटी एक्ट और अंडर द आईपीसी फॉर श्योर, ओके. इसके अलावा हमारे पास एक 509 है, सेक्शन 509 ऑफ द इंडियन पिनल कोड. ये क्या बोलता है, वर्ड जेस्चर और एक्ट इंटेंडेड टू इंसल्ट मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन. मैंने आपको क्रिमिनल लॉ के कोर्स में पढ़ाया था व्हाट इज मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन, है ना, हमने कई बार डिस्कस किया है, इट इज डिफरेंट इंटरप्रिटेशन ऑफ वेरियस कोड्स. तो अगर कोई भी ऐसा वर्ड जेस्चर या एक्ट अगर कोई इंसल्ट करता है किसी वुमेन की ऑफ मॉडेस्टी, दिस सेक्शन दैट डील्स विद आउटरेजिंग वुमेन्स मॉडेस्टी आर प्रोविजन अंडर द आईपीसी कॉमनली यूज इन कंजंक्शन अदर पार्ट्स ऑफ आईपीसी डीलिंग विद सेक्शुअल असॉल्ट. तो एनीथिंग दैट डज नॉट अमाउंट टू एग्जैक्ट कह सकते हो कि आप वो हैरेसमेंट में नहीं आता या विच डज नॉट फॉल अंडर द डेफिनेशन ऑफ से रेप और समथिंग, वो आउटरेजिंग द मॉडेस्टी ऑफ वुमेन में आता है, ठीक है, आउटरेजिंग द मॉडेस्टी ऑफ वुमेन में आता है. आउटरेजिंग मॉडेस्टी ऑफ वुमेन इज अ सीरियस ऑफेंस अगेन विच इज पनिशेबल अंडर द आईपीसी. तो ऐसा कोई भी वर्ड, ऐसा कोई भी आपका जेस्चर, आपकी कोई भी ऐसी हरकत जो विच आउटरेजेस द मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन इज ऑल्सो पनिशेबल अंडर द इंडियन एक्ट. तो एक केस आया था विच इज कॉल्ड स्टेट ऑफ पंजाब वर्सेज मेजर सिंह, ठीक है, स्टेट ऑफ पंजाब वर्सेज मेजर सिंह. It was decided that any act done to or in presence of a lady is suggestive of sex in the eyes of humanity falls under this provision. ठीक है, कोई भी ऐसी act, ठीक है, कोई भी ऐसी act which is a कह सकते हो कि predecessor of sex, कि मतलब for example अगर even if it is not rape but it is something which is to going towards rape, मतलब this is which is something which starts from a point and ultimately results in rape. ठीक है, चाहे वो रेप हो या ना हो, उससे पहले की जो ऑफेंसेस है ना, दैट इज ऑल्सो आउटरीचिंग द मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन. ठीक है, इवन इफ यू टच अ वुमेन इनअप्रोप्रिएटली, ठीक है, अगर आप टच कर रहे हो, अगर उनको आप मतलब फॉर एग्जांपल यू सी देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु यू नो काइंड ऑफ मेक सम काइंड ऑफ जेस्चर्स. हमने बहुत बार देखा है कि पीपल डू डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स, पर्टिकुलरली पब्लिक व्हीकल्स में, पब्लिक प्लेसेस में कई बार ये होता है ना. तो वो मतलब वुमेन की बॉडी को, उनकी फिजिक को लेकर ल्यूड रिमार्क्स करना, उनको ऑब्जेक्टिफाई करना, जैसे नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं, ऑल ऑफ दिस इज कॉल्ड आउटरेजिंग द मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन. ठीक है, तो ऑल ऑफ दैट इज पनिशेबल. सो दिस सेक्शन कैन बी यूज्ड टू कवर मैसेजेस दैट मेक ल्यूड रिमार्क्स अबाउट द फिजिक और बॉडी ऑफ द गर्ल्स हुज फोटोग्राफ्स वर डिस्ट्रीब्यूटेड इन द ग्रुप. दिस क्लॉज प्रोवाइड्स अ पेनल्टी ऑफ अप टू 1 year इन प्रिजन एंड अ फाइन ऑफ बोथ. ठीक है, तो आप आउटरेजिंग द मॉडेस्टी ऑफ वुमेन के लिए जनरली 1 साल का तक की सजा हो सकती है आपको. ठीक है, हाँ, थ्रू वर्ड्स टू, बिल्कुल, मतलब देखो ऐसा नहीं है कि आपने किसी को गाली दे दी, अगर आपको कोई गाली दे रहा है, आप किसी को गाली दे दोगे तो मतलब वो आउटरेजिंग मॉडेस्टी हो जाएगा. दैट इज, इट इज नॉट एज सिंपल, बट कई बार ना इट इज वेरी क्लियर दैट इट वॉज सेक्शुअल इन नेचर. कभी किसी को बहुत ज्यादा, फॉर एग्जाम्पल देर हैव बीन इंसिडेंट्स वेयर पीपल जनरली चलते चलते made a comment on the character of a particular woman that they had no idea about. That is outraging modesty because you can't just do that. And you can't just comment on somebody's character or say something defamatory to people. And you can't defame nahi kar sakte kisi ko zabardasti. So wo bhi outraging modesty mein aa jata hai. Haan. Theek hai? Boys locker room isme aa sakta hai. Boys locker room to in fact isse bhi bada offense hai. बॉयज लॉकर रूम में जो हो रहा था दैट वॉज क्लियर स्टॉकिंग, है ना, ये तो मतलब एक एडिशनल चीज आप ऐड कर ही सकते हो. तो एनी काइंड ऑफ ऑफेंस अगेंस्ट अ वुमेन जो सबसे छोटा कैटेगरी मान सकते हो आप, विच इज सेक्सुअल इन नेचर, इज आउटरेजिंग मॉडेस्टी. इसके ऊपर फिर सेक्सुअल हैरेसमेंट आता है, उसके ऊपर फिर रेप आता है, सोडोमी और उसके ऊपर जो ऑफेंसेस है वो बाद में आते हैं. बट ये कह सकते हो कि दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ लॉज वेयर वुमेन आर बेसिकली टू प्रोटेक्ट वुमेन्स बॉडी एंड देयर डिग्निटी.
ठीक है, तो ये स्टार्टिंग पॉइंट है उन ऑफेंसेस का जो आईपीसी में दे रखे हैं। ओके, आई होप दिस इज नोटेड, राइट? जो अभी स्पीकर ने बोला था कि एंजॉय करना चाहिए लड़ाई, क्योंकि वो आएगा इसमें। या द थिंग इज कि हमको अगर कोई भी ऐसी स्पीच को एनालाइज करना है, सो वी हैव टू लुक एट इन इट्स एंटायरिटी। ठीक है, अगर पूरी स्पीच में मतलब कोई कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ऐसी बात बोली थी, है ना, किसी कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ऐसी बात बोली थी, देन इट इज नॉट रॉन्ग। तो यू कैन जस्ट पिक आउट, चेरी पिक कुछ से। ऐसे मान लो कि 100 सेंटेंसेस की स्पीच, उसमें 2 सेंटेंस पिक आउट करके हम इतना इजिली नहीं बोल सकते, बिकॉज जनरली क्या होता है, वेन वी लुक एट सोशल मीडिया या फिर हम न्यूज मीडिया में भी देखते हैं, दे हैव दिस टेंडेंसी ऑफ यू नो चेरी पिकिंग आउट सेंटेंसेस फ्रॉम अ लॉन्ग स्पीच एंड देन मेकिंग एन इशू आउट ऑफ इट। तो ऑल्दो आई एम नॉट श्योर उनका पूरा कॉन्टेक्स्ट क्या था, तो मैं आई एम नॉट ट्राइंग टू यू नो डिफेंड हिम और समथिंग, आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन इट टू यू कि यू नीड टू अंडरस्टैंड एन एग्जैक्ट कॉन्टेक्स्ट जिसमें वो बात की गई है। ठीक है, ऐसे रैंडमली आउट ऑफ द ब्लू अगर कोई ऐसे सेंटेंस बाहर आया है, दैट डजेंट मेक सेंस, राइट? देन ऑब्वियसली आई थिंक वी नो अबाउट 499, 500, हमने कई बार डिस्कस किया, विच इज क्रिमिनल डेफेमेशन। ठीक है, क्रिमिनल डेफेमेशन में अगर कोई भी आपकी कोई भी पब्लिश कर रहा है एलिजेडली समथिंग विच काइंड ऑफ यू नो टार्निश योर रेपुटेशन, जो आपकी रेपुटेशन को टार्निश कर देता है, सो दैट इज ऑल्सो प्रॉब्लमैटिक एंड दैट ऑफेंस, दैट इज अ पनिशेबल ऑफेंस। ठीक है, तो 499, 500 और डेफेमेशन इज नॉट समथिंग आई एम गोइंग टू टीच यू इन डिटेल अगेन, बिकॉज यू डिस्कस इट मेनी टाइम्स। तो डेफेमेशन का सिंपल सा मतलब होता है कि आपकी राइट माइंडेड पीपल की नजरों में आपकी इमेज खराब करने की कोशिश करे। सो इफ समबडी ट्राइज टू टार्निश योर इमेज इन द राइट माइंड, राइट यू नो रीजनेबल पीपल ऑफ द सोसाइटी, देन इट इज डेफेमेशन। तो उसका डेफिनेशन दे रखा है 499 में, उसका पनिशमेंट दे रखा है 500 में। सो विक्टिम्स आर डिजायर, विक्टिम्स और डिजायर, दे कैन मेक अ लॉ सूट अंडर द प्रोविजन। डेफेमेशन इज पनिशेबल अंडर 500 आईपीसी, 2 साल तक की सजा हो सकती है और फाइन लग सकता है, और दोनों भी हो सकता है। कैब ड्राइवर वाला केस था, उसके लिए कोई एक्ट क्यों नहीं है? एक्ट क्यों नहीं है का सवाल जवाब मैं नहीं दे सकता, है ना? एक्ट जो है उसको मैं आपको पढ़ा सकता हूं, एक्ट क्यों नहीं है का जवाब मैं कैसे दूंगा बताओ? आज सरकार ने कुछ नहीं किया है, इसका जवाब आप मेरे से नहीं मांग सकते ना, इसका जवाब तो आपको सरकार से ही मांगना पड़ेगा, राइट? तो सो दीज आर सम प्रोविजन इंडिया में जो कि प्रॉपरली हेल्प करते हैं हमें, है ना, जो हेल्प करते हैं इन ऑर्डर टू फाइल दोस केसेस, इन ऑर्डर टू मेक श्योर कि इन पे कुछ एक्शन लिए जाए। ओके, सो देर इज एन इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑल्सो कॉल्ड द बुडापेस्ट कन्वेंशन। अच्छा, बुडापेस्ट इज द कैपिटल ऑफ अ कंट्री, विच कंट्री इज कैपिटल इज बुडापेस्ट? व्हाट, विच कंट्री इज कैपिटल इज बुडापेस्ट? करेक्ट, सो बुडापेस्ट इज द कैपिटल ऑफ हंगरी। ठीक है, हंगरी का कैपिटल है बुडापेस्ट, राइट? तो यहां पर एक कन्वेंशन हुआ था ऑन साइबर क्राइम। ठीक है, बुडापेस्ट में कन्वेंशन हुआ था ऑन साइबर क्राइम, ऑल्सो नोन एज द बुडापेस्ट कन्वेंशन ऑन साइबर क्राइम और द बुडापेस्ट कन्वेंशन इज द फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रीटी सीकिंग टू एड्रेस इंटरनेट एंड कंप्यूटर क्राइम बाय हार्मोनाइजिंग नेशनल लॉज, इंप्रूविंग इन्वेस्टिगेटिव टेक्निक्स एंड इंक्रीजिंग कॉपरेशन अमंग नेशंस। कई बार पता है क्या होता है, आप कभी भी देखोगे कि अगर कुछ इंडिया में हो रहा है ना गलत, जैसे ये बुलीबाई में तो क्या हुआ कि इंडिया में ऐप डेवलप हुआ है, तो कैचिंग क्रिमिनल्स इज नॉट वेरी डिफिकल्ट ऑल्सो, क्योंकि वो इंडिया में ही कहीं ना कहीं है। बट अगर बाहर की किसी कंट्री से भी तो हो सकता है ना इंडिया में ऐसा, इंटरनेट को सिर्फ इंडिया का तो है नहीं, इंटरनेट पे तो आप कहीं भी बैठ के किसी भी कंट्री के लिए कुछ भी डाल सकते हो, राइट? तो अगर बाहर की कंट्रीज में कोई कर रहा है ऐसा कुछ, सो हाउ डू यू लाइक कैच दोज पीपल, आप कैसे उन लोगों को रोकोगे? बहुत बहुत डिफिकल्ट है ये तो, देर इज नो वे टू स्टॉप दीज पीपल। तो इसीलिए बुडापेस्ट कन्वेंशन हुआ था, जहां पर हम अपनी साइबर क्राइम लॉज को थोड़ा और स्ट्रिक्ट बनाएंगे, जहां पर मतलब बोला गया था कि वी विल मेक अ साइबर क्राइम लॉज मोर स्ट्रिक्ट, उनको नेशनल लॉज से हार्मोनाइज करेंगे। तो जो पूरे दुनिया की जो नेशनल लॉज होंगी उनको इस लाइन्स पर बनाएंगे कि वो इससे थोड़ा सा मतलब लाइन में रहे, है ना, हमारी जो इन्वेस्टिगेटिव टेक्निक्स हैं इन चीजों की उनको इंप्रूव करेंगे, बिकॉज हम देखते हैं कि हर साल
एवरी ईयर देर इज समथिंग और द अदर दैट न्यू कम्स, और टेक्नोलॉजी इतनी स्पीड से बढ़ रही है दैट मोस्ट ऑफ अस आर गोइंग टू गेट आउटडेटेड वेरी सून. ठीक है, अभी आज हम आजकल हम देखते हैं जो छोटे 8-10 साल के बच्चे भी होते हैं, दे आर रियली स्मार्ट देन वी वर एट दैट एज बिकॉज दे नो हाउ टू यू नो डील विद टेक्नोलॉजी, दे आर वेरी कंफर्टेबल विद इट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग. वी हैव सीन दोज पीपल राइट, छोटे छोटे बच्चे. सो पीपल आर रियली गोइंग टू बिकम आउटडेटेड आफ्टर अ वाइल, टेक्नोलॉजी इतनी स्पीड से बढ़ रही है. सो टेक्नोलॉजी के बहुत सारे एडवांटेजेस भी है बट देर आर अ लॉट ऑफ डिसएडवांटेजेस इज वेल. तो डिसएडवांटेजेस को दूर करने के लिए वी नीड प्रॉपर कन्वेंशन, वी नीड प्रॉपर लॉज इन प्लेस. तो उसके लिए बुडापेस्ट कन्वेंशन था. So it was drawn up by the Council of Europe in Strasbourg, France. ठीक है, Council of Europe ने इसको मतलब finally बनाया था in Strasbourg, it's a place in France, with the active participation of the Councils of Europe's observer states, Canada, Japan, South Africa and United States. Okay, तो इन लोगों का cooperation था. फ्रांस में डेवलप हुआ था along with Canada, Japan, South Africa and United States, who were part of the drafting committee एक तरह से. ठीक है, so the offenses that are defined by the convention includes, कौन से कौन से offenses defined है? Illegal access, गलत तरह से आप किसी चीज का access ले लेते हो. Illegal interceptions, कि किसी को आप track कर रहे हो. ठीक है, illegal access का मतलब hacking भी होता है. ठीक है, data interference, system interference, misuse of devices, computer related forgery, computer related fraud. ठीक है, offenses related to child pornography and offenses related to copyright and neighboring rights. तो इस type के मतलब अगर आप किसी का भी कुछ online इंटरनेट को यूज करके किसी का भी राइट एक तरह से कह सकते हो वायलेट कर रहे हो किसी भी तरह से, कि लीगली उनके अकाउंट का एक्सेस ले लिया, उनका एक फेक प्रोफाइल बना दिया है ना, किसी और ने कोई कंटेंट पब्लिश किया तो आपने एक अकाउंट बना के उस पर पब्लिश कर दिया. हम जनरली देखते हैं इंस्टाग्राम वगैरह पर कि अगर कुछ चीज बहुत फेमस हो जाती तो बहुत सारे नए अकाउंट हो जाते हैं जो उसी चीज को रिपोस्ट करते रहते हैं विदाउट इवन गिविंग क्रेडिट्स, बिना क्रेडिट दिए उस चीज को रिपोस्ट करते रहते हैं. राइट, तो दैट इज प्रॉब्लमैटिक. तो उन सब चीजों के लिए बुडापेस्ट कन्वेंशन था. इंडिया हैज स्टिल नॉट अडॉप्टेड द बुडापेस्ट कन्वेंशन बिकॉज इंडिया बोलता है कि हमने इसकी ड्राफ्टिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया था. सिंस वी डिड नॉट पार्टिसिपेट इन इट्स ड्राफ्टिंग, इंडिया हैज स्टिल नॉट अडॉप्टेड. ठीक है, तो वी हैव डिक्लाइन टू अडॉप्ट द बुडापेस्ट कन्वेंशन सो फार. अभी तक ये कन्वेंशन हमने अडॉप्ट नहीं किया. ठीक है, वी हैव नॉट डन नॉट टेकन एनी स्टेप्स टू मेक श्योर कि इंडिया में भी इसी चीजें हो, बट इंडिया ने कुछ इनिशिएटिव्स लिए, इसके बारे में आपको बताऊंगा अभी. इंडिया हैज डेफिनेटली टेकन सम इनिशिएटिव्स टू मेक श्योर कि इंडिया में भी ये सब चीजें ना हो. ओके, नाउ स्टेप्स टेकन बाय इंडिया. तो इंडिया की एक नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है 2013 की. द पॉलिसी प्रोवाइड्स द विजन एंड स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन टू प्रोटेक्शन ऑफ नेशनल साइबर क्राइम. तो उसमें ज्यादा कुछ ऑब्जेक्टिवली नहीं दे रखा, बट इसने बताया है कि इंडिया की क्या विजन है ना, वॉट इज इंडियाज विजन विद रिस्पेक्ट टू मेकिंग श्योर कि इंडिया का जो साइबर स्पेस है दैट इज सेफ, जो इंटरनेट स्पेस है वो सेफ है. ठीक है, दैट इज प्रिटी सेफ. तो 2013 में पॉलिसी आई थी कॉल्ड द नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी, केवल 2013. ओके, सो उसके बाद में एक आया था सर्ट इन, विच इज साइबर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम. ठीक है, सर्ट का फुल फॉर्म है साइबर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम, सर्ट इन करके एक आया था. हैज बीन ऑपरेशनलाइज सिंस 2004. इट इज द नेशनल नोडल एजेंसी फॉर रिस्पॉन्डिंग टू कंप्यूटर सिक्योरिटी इंसिडेंट्स एज एंड व्हेन दे अकर. तो सर्ट इन करके भी हमारे पास 2004 में हमने स्टार्ट किया था कि अगर कोई भी कंप्यूटर सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई इंसिडेंट होता है तो दिस पर्टिकुलर टीम टेक्स केयर ऑफ इट, इट सीज इनटू इट, लुक्स इनटू इट एंड काइंड ऑफ इन्वेस्टिगेट्स इनटू इट. ठीक है, वो ये करते हैं. ओके, उसके अलावा इंडियन साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन सेंटर. इंडियन साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन सेंटर क्या है? तो द यूनियन गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड टू सेटअप I4C. I4C का मतलब है आई इंडियन और 4 C है साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन सेंटर. ठीक है, इसलिए इसको I4C बोल रहे हैं. तो द यूनियन गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड टू सेटअप I4C. इट विल बी द एपेक्स कोऑर्डिनेशन सेंटर टू डील विद साइबर क्राइम्स. साइबर क्राइम से डील करने के लिए इट इज गोइंग टू बी अ चीफ एपेक्स कोऑर्डिनेशन सेंटर. ओके,
And Cyber Swachhata Kendra, so it was launched in the year 2017. Cyber Swachhata Kendra provides a platform for users to analyze and clean their systems from various viruses, bot, malware, trojans and all of that. तो एक तरह से कह सकते हो कि इट इज काइंड ऑफ एन एंटीवायरस फैसिलिटी दैट इज गिवन. तो साइबर स्वच्छता केंद्र एक प्लेटफॉर्म है जिसके आप अपने डिवाइसेस को क्लीन कर सकते हो एनी वायरस, और अगर किसी ने आपके उसमें ऐसा सॉफ्टवेयर या ऐसा मालवेयर डाल दिया है, जैसे अभी पेगासस की बात हुई थी बीच में, है ना, वी डिस्कस्ड अबाउट पेगासस. तो पेगासस के टाइम पर ये काफी यूज आया था साइबर स्वच्छता केंद्र, कि आप अपने डिवाइसेस चेक करा सकते हो. ठीक है, 2017 I4C. ओके, आई होप दिस इज क्लियर सो फार. ये प्लीज नोट कर लो गाइस फटाफट. या ओके सॉरी, मैं ये क्वेश्चन आई मिस्ड इट. बुडापेस्ट वाला जो था वो 2004 है, दैट इज 2004. ओके, नाउ लास्ट पार्ट ऑफ इट. तो एक और है साइबर सुरक्षित भारत. साइबर सुरक्षित भारत इज एन इनिशिएटिव ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ टेक्नोलॉजी एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, लॉन्च बाय साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव टू स्प्रेड अवेयरनेस अबाउट साइबर क्राइम एंड बिल्डिंग कैपेसिटी फॉर सेफ्टी मेजर्स फॉर द चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर्स एंड फ्रंटलाइन आईटी स्टाफ अक्रॉस ऑल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स. तो अगर कोई भी इस टाइप का साइबर सिक्योरिटी थेफ्ट होता है, है ना, आपने पता है कई बार इफ यू आस्क योर सीनियर्स और यू नो मे बी इफ यू हैव एन एल्डर कजिन और एन एल्डर ब्रदर और सिस्टर हु इज वर्किंग समवेयर इन आईटी इंडस्ट्री, तो आप वो आपको बताएंगे अगर वो किसी कॉर्पोरेट ऑफिस में काम कर रहे हैं, देयर हैव बीन सर्टेन इंसिडेंट्स जहां पर लोग ना डेटा हैक करके ले जाते हैं. दे हैक योर डेटा एंड देन दे टेक इट आउट ऑफ योर सिस्टम और फिर दे आस्क फॉर अ लॉट ऑफ मनी टू गिव इट बैक. वरना वो बोलते हैं बिकॉज सी ऑल द डेटा इज कॉन्फिडेंशियल related to your client or related to the work that you do for your client, all of that is confidential. तो अगर वो normal public knowledge में आ जाएगा तो problem हो जाएगी, right? तो वो data को कई बार धमकी देते हैं कि हम release कर देंगे if you do not give us the money, they have to be paid and then they release your data to you. Okay? Budapest Convention is kind of a law. It is kind of an agreement between different countries. जैसे कई सारे conventions होते हैं ना discuss, जैसे Paris Agreement भी था बीच में for climate change, Kyoto Protocol था. तो इस तरीके का अग्रीमेंट है ये बाकी कंट्रीज के बीच में. ओके, तो साइबर सुरक्षित भारत इज दिस. सेकंड इज द साइबर वॉरियर पुलिस फोर्स. इन 2018 द गवर्नमेंट अनाउंस्ड इट्स प्लान टू इंट्रोड्यूस साइबर वॉरियर पुलिस फोर्स. इट इज प्रपोज टू रेड्स ऑन द लाइंस ऑफ द सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स. ठीक है, 2018 में अनाउंसमेंट हुई है उसकी, ऑल्दो बहुत ज्यादा काइंड ऑफ आप अभी उसको देखोगे नहीं प्रैक्टिस में, बट स्टिल देयर वी हैव समथिंग कॉल्ड द साइबर वॉरियर पुलिस फोर्स. ठीक है, सुरक्षित भारत इज ऑल्सो 1718 ओनली. ठीक है, 1718 का ये सुरक्षित भारत भी. सो इन 2018 गवर्नमेंट अनाउंस इज प्लान टू इंट्रोड्यूस द साइबर वॉरियर पुलिस फोर्स, तो प्रपोज टू द लाइंस ऑफ सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स जो है. तो ऑब्वियसली दे डू नॉट नीड आर्म्स, बट दे नीड अ लॉट ऑफ नो हाउ एज टू हाउ टू डील विद क्राइम्स. इंडिया का अभी जनरली देखा जाए तो इंडिया हैज बीन अ लिटिल स्लो इन अडॉप्टिंग measures to prevent any kind of cyber crime. India has been a little slow in that aspect, but still we are improving quite a lot. Because आप बाकी कुछ countries में देखोगे like European countries, तो आप कुछ TV series देखोगे, if you watch this TV series called The Money Heist, तो उसमें कितने ज्यादा भारी और कितने जबरदस्त equipments का use होता है to track stuff, to do a lot of other things, right? Although it should not be used unethically, but ethical usage के लिए these things are very important, right? And the last one is the Cyber Crime Prevention Against Women and Children Scheme. So implemented by the Ministry of Home Affairs, the scheme aims to prevent and reduce cyber crime against women and children. Although Sally Deals and Bully Bhai app is against women, but we have a scheme in place jiske under actions lenge ab wo log, and some offenses jo bhi inke hue hain unke liye they will be punished as well. So ye sab kiya jayega abhi. राइट, सो गाइज आज का तो ज्ञान यही था YouTube पर. ठीक है, बाकी के हम क्लासेस 6:30 से स्टार्ट करेंगे. सो आई हैव अ कॉन्ट्रैक्ट लॉ क्लास विद यू गाइज, एंड देन मैं पहली बार आज क्रिटिकल रीजनिंग क्विज कर रहा हूँ, सो आई विल नीड अ बिट ऑफ योर सपोर्ट टुडे. सो प्लीज कम टू द क्रिटिकल रीजनिंग क्लास, इट्स ओपन फॉर ऑल. आई शेयर द लिंक लेटर, मैं ग्रुप पर ही अपनी लिंक शेयर कर दूंगा. एंड ऑब्वियसली लाइक ऑलवेज वील डिस्कस द चैंपियनशिप क्लास इज वेल.
ठीक है. सो केशव लाइव इज माई कोड. इफ यू वॉन्ट टू एड ज्वाइन आर प्लस क्लासेज एज वेल और आर आइकॉनिक कोर्सेज एज वेल, यूज दिस कोड केशव लाइव एंड गेट 10% ऑफ ऑन दिस सब्सक्रिप्शन. यू विल फाइंड द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन ऑल्सो. ठीक है. सी आर में कॉन्सेप्ट होंगे. सी आर में मैं क्विज करूंगा, लेकिन मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा के करूंगा. ठीक है, क्योंकि सी आर में सिर्फ कॉन्सेप्ट समझाना, थ्योरी का कोई पॉइंट नहीं होता. प्रैक्टिस के साथ में थ्योरी समझ में आ सकती है. सो आई विल मेक श्योर, मेरे को आई हैव आइडेंटिफाइड सर्टेन प्लेसेस वेयर पीपल जनरली मेक मिस्टेक्स, तो मैं वो डिस्कस करूंगा आज के क्विज में. ठीक है, बाय गाइस, विल सी यू अगेन. ठीक है, इफ यू टेक द सब्सक्रिप्शन लेट मी नो, वी विल ऐड इट टू आवर प्लस ग्रुप एज वेल, एंड वील बी गुड टू गो फॉर क्लैट 22 एंड 23. कॉन्स्टिट्यूशनल इज अ कंप्लीट गाइड, फुल कोर्स है कुछ और नहीं, जो मैंने ग्रुप पर शेयर किया है फुल कोर्स है. ठीक है, दैट्स अ फुल कोर्स. स्टॉकिंग की कंप्लेंट कहां से कर सकते हैं? स्टॉकिंग स्टॉकिंग कंप्लेंट की फायदे नियर बाय पुलिस स्टेशन, कई कई भी तो साइबर सेल्स भी होते हैं, है ना. आजकल पुलिस स्टेशन के साइबर सेल भी होते हैं, तो आप वहां भी कर सकते हो. लेकिन आप नॉर्मल पुलिस स्टेशन में जाओगे तो वो आपको गाइड कर देते हैं कि आप यहां पर चले जाओ. सो दैट कैन बी डन. ओके, चलो, सी यू गाइज अगेन, बाय. आइकॉनिक पर आपका कोड नहीं अप्लाई होता, ऐसा मैसेज आ रहा है. अच्छा, आई थिंक वो जो प्लस से अपग्रेड करेंगे ना आइकॉनिक पर, उनको शायद कोड नहीं यूज करने मिलेगा. ठीक है, प्लस से जो अपग्रेड करेंगे, दे कैन ओनली पे द डिफरेंस अमाउंट एंड गेट द आइकॉनिक. लेकिन जो शुरू से आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं वो कोड यूज कर सकते हैं. जो प्लस से अपग्रेड कर रहे हैं तो वो एक बार कोड यूज कर चुके हैं ना, क्योंकि तो वो बार बार कोड नहीं यूज कर सकते. वेयरएज जो स्टार्टिंग वाला ले रहा है वो कर सकता है. ठीक है, या सीआर नहीं पढ़ा है तो क्विज करके ठीक रहेगा. हाँ, जिसने नहीं पढ़ा है वो भी क्विज में आ सकता है, देयर इज नो हार्म. ठीक है, यू विल ऑब्वियसली लर्न समथिंग इन द क्विज. नहीं, हो रहा है प्लस के लिए 10% का मिल रहा है. अच्छा, तो एक बार आप मेरे को मैसेज कर सकते हो टेलीग्राम पे. ठीक है, टेलीग्राम पर मैसेज कर दो मेरे को, मैं चेक कर लेता हूँ. ठीक है, आई विल डेफिनेटली चेक इट. और केशव लाइव नहीं हो रहा तो एक बार मालपानी ट्राई कर लो. ठीक है, ट्राई दिस कोड मालपानी. अगर केशव लाइव नहीं हो रहा तो मालपानी करके ट्राई करो, बिकॉज आई नो दिस, बिकॉज सम स्टूडेंट्स हैव टेकन इट. अगर आप स्पेशल स्टूडेंट हो और आपको आइकॉनिक लेना है, यू हैव नॉट टेकन एनी प्लस और आइकॉनिक सो फार, तो आप मालपानी कोड यूज करके ट्राई कर सकते हो. ठीक है, चलो. विच क्रिमिनल कोर्स वेर यू टॉट अबाउट आउटरीचिंग मॉडेस्टी? यार, मैंने प्लस में किए थे कोर्सेज, तो मैंने उसके लिंक भी शेयर कर दिए हैं ग्रुप में. आई शेयर अ डॉक्यूमेंट इन दैट, उसमें मैंने डिस्कस किए थे सब चीजें. ठीक है, चलो, थैंक यू सो मच गजल, सी यू अगेन. आई यूज मालपानी, तो साक्षी सिंह दैट शी यूज मालपानी, तो आप मालपानी कोई कोड यूज कर सकते हो. और फिर नहीं हो रहा तो मेरे को टेलीग्राम पर टेक्स्ट करो, मैं आपको बताता हूँ तरीका करने का. ठीक है, नो वरीज.